हर हर महादेव। पुराणों में ऐसा दावा किया गया है कि महाशिवरात्रि के पर्व पर भगवान शिव और माता पार्वती का विवाह हुआ था। माता पार्वती भगवान शिव से विवाह करने की इच्छुक थीं। सभी देवतागण भी इस मत से थे कि पर्वत राजकन्या पार्वती जी का विवाह शिव से होना चाहिए। देवताओं ने कंदर्प को पार्वती की मदद करने के लिए भेजा, लेकिन शिव जी ने उन्हें अपनी तीसरी आँख से भस्म कर दिया। अब पार्वती ने तो ठान लिया था कि विवाह करेंगी तो सिर्फ भोलेनाथ से। शिव को अपना वर मानने के लिए माता पार्वती ने बहुत कठोर तपस्या शुरू कर दी। उनकी तपस्या के चलते सभी जगह हाहाकार मच गया। बड़े बड़े पर्वतों की नींव डगमगाने लगी। ये देख भोले बाबा ने अपनी आँख खोली और पार्वती से आह्वान किया कि वो किसी समृद्ध राजकुमारी से शादी करें। शिव जी ने इस बात पर भी जोर दिया कि एक तपस्वी के साथ रहना आसान नहीं है, लेकिन माता पार्वती तो अडिग थी। उन्होंने साफ कर दिया था कि वो विवाह सिर्फ भगवान शिव से ही करेंगी। अब पार्वती की ये जिद देख भोलेनाथ पिघल गए और उनसे विवाह करने के लिए राजी हो गए। शिव जी को लगा पार्वती उन्हीं की तरह हठी हैं, इसलिए ये जोड़ी अच्छी बनेगी। अब शादी की तैयारी शुरू हो गई, लेकिन समस्या ये थी कि भगवान शिव एक तपस्वी थे और उनके परिवार में कोई सदस्य नहीं था। ऐसी परिस्थिति में भगवान शिव ने अपने साथ भूत प्रेत और चुड़ैलों को साथ ले जाने का निर्णय किया। तपस्वी होने के चलते शिव इस बात से अवगत नहीं थे कि विवाह के लिए किस प्रकार से तैयार हुआ जाता है। जब ये अनोखी बारात पार्वती जी के द्वार पहुंची, सभी देवता हैरान रह गए। वहाँ खड़ी महिलाएं भी डरकर भाग गईं। भगवान शिव को इस विचित्र रूप में पार्वती जी की माँ स्वीकार नहीं कर पाई और उन्होंने अपनी बेटी का हाथ देने से मना कर दिया। स्थितियाँ बिगड़ते देख पार्वती जी ने शिव जी से प्रार्थना की तो उनके रीति रिवाजों के मुताबिक तैयार होकर आए। शिव जी ने उनकी प्रार्थना स्वीकार की और सभी देवताओं को फरमान दिया कि वो उनको खूबसूरत रूप से तैयार करें। यह सुन सभी देवता हरकत में आ गए और उन्हें तैयार करने में जुट गए। भगवान शिव को दैवीय जल से नहलाया गया और रेशम के फूलों से सजाया गया। थोड़ी ही देर में भोलेनाथ कंदर्प से भी ज़्यादा सुंदर लगने लगे और उनका गोरापन तो चांद की रोशनी को भी मात दे रहा था। जब भगवान शिव इस दिव्य रूप में पहुँचे, पार्वती की माँ ने उन्हें तुरंत स्वीकार कर लिया और ब्रह्मा जी की उपस्थिति में विवाह समारोह शुरू हो गया। माता पार्वती और भोले बाबा ने एक दूसरे को वरमाला पहनाई और ये विवाह संपन्न हुआ। पूजा के दौरान महाशिवरात्रि व्रत की विवाह की कथा जरूर सुननी चाहिए, ये फलदायी होता है। बालकांड के मास परायण तीसरे विश्राम से शिव जी और पार्वती जी का विवाह की कथा शुरू होती है। सुनी बोली मुस्काई भवानी, उचित कहूँ मुनिबर विज्ञानी। तुमरी जान काम अब जारा, अब लगी शंभु रहे सविकारा। हमरे जान सदा शिव जोगी, अज अनवग अकाम भोगी। जो मैं शिव से अस जानी, प्रीति समेत करम मन बानी। तो हमार पन सुनहु मुनीसा, करियहि सत्य कृपा निधीसा। तुम जो काहर जारे हुमारा, सोई अति बड़ अविवेक तुम्हारा। तात अनल कर सहज सुभाऊ, हिमत ही निकट जाई नहीं काऊ। गए समीप सो अवसि नसाई, असी मन मत्थ महेश किनाई। यहर से मुनि वचन सुनी, देखी प्रीति विश्वास। चले भवानी ही नाई सिरा, गए हिमाचल पास। सब प्रसंग गिरिपति ही सुनावा, मदन दहन सुनी अति दुख पावा। बहुरी कहो रति कर बरदाना, सुनि हिमवंत बहुत सुख माना। हृदय विचारी शंभु प्रभुताई, सादर मुनि बर लिए बुलाई। सुदिन सुनक तो सुगरि सोचाई, बेगी वेद विधि लगन धराई। पत्रि सप्त ऋषि सोई दीनी, गई पद विनय हिमाचल कीन्ही। जाई विधि तीन दिन सुपाती, बाचत प्रीति न हृदय समाती। लगन बाची अज सबहि सुनाई, हर से मुनि सब सुर समुदाई। सुमन वृष्टि नभ बाजन बाजे, मंगल कलश दसहु दिशि साजे।
लगे सवारन सकल सुरा वाहन विविध विमान। होई सगुन मंगल सुबदा करहि अप्सरा गान। शिवई शंभुगन करहि सिंगारा जटा मुकुट अहि मोर सवारा। कुंडल कंकन पहिरे ब्याला तन विभूति पटके हरि छाला। शशि ललाट सुंदर सिर गंगा नयन तीनि उपबीत भुजंगा। गरल कंठ उर नर सिर माला अशिव वेश शिव धाम कृपाला। शिव जी के सुंदर मस्तक पर चंद्रमा, सिर पर गंगा जी, 3 नेत्र, सांपों का जनेऊ, गले में विष और छाती पर नरमुंडों की माला थी। इस प्रकार उनका वेश अशुभ होने पर भी वे कल्याण के धाम और कृपालु हैं। कर त्रिशूल अरु डमरु बिराजा चले बस चढ़ी बाजहि बाजा। देखी शिवई सुर त्रिय मुसुकाहि बर लायक दुल्हिनी जग नाही। एक हाथ में त्रिशूल और दूसरे में डमरू सुशोभित है। शिव जी बैल पर चढ़कर चले, बाजे बज रहे हैं। शिव जी को देखकर देवांगनाएं मुस्कुरा रही हैं और कहती हैं कि वर के योग्य दुल्हन संसार में नहीं मिलेगी। विष्णु बिरंची आदि सुर भ्राता चढ़ी चढ़ी वाहन चले बराता। सुर समाज सब भांति अनूपा नहीं बरात दुल्हन रूपा। विष्णु कहा अस कह बिहसी तब लो बोली सकल दिसिराज। बिलग बिलग होई चलहूँ सब निज निज सहित समाज। बर अनुहारी बरात न भाई हंसी कर रहूँ पर पुर जाई। विष्णु बचन सुनी सुर मुस्काने निज निज सेन सहित बिलगाने। मन ही मन महेश मुस्काही हरि के बिंग वचन नहीं जाई। अति प्रिय वचन सुनत प्रिय केरे भृंगई पेरी सकल गण टेरे। शिव अनुशासन सुनि सब आए प्रभु पद जलज शीस तिन नाये। नाना वाहन नाना वेशा बियस शिव समाज निज देखा। को मुखहीन विपुल मुख काहूँ बिनु पद कर को बहुपद बाहूँ। विपुल नयन को नयन विहीना रिष्ट पुष्ट को अति तन खीन को अति पीन। पावन को अपावन गति धरे भूषण कराल कपाल कर सब सग सोनित तन भरे। खर स्वान सुवर श्रीकाल मुख गण बेस अगणित को गण। बहु जिनस प्रेत पिशाच जोगी जमात बरनत नहीं बने। नाचहि गावहि गीत परम तरंगी भूत सभा। देखत अति विपरीत बोलहि वचन विचित्र विधि। तस दुलहूँ तसि बनी बराता कौतुक विविध होहि जग जाता। हिया हिमाचल रचेउ बिताना अति विचित्र नहीं जाई बखाना। शैल सकल जहाँ लगी जग माही लघु विशाल नहीं बर निसिराही। वन सागर सब नदी तलावा हिम गिरी सब कहु नेवत पठावा। काम रूप सुंदर तन धारी सहित समाज सहित बर नारी। कहे सकल तुहि नाचल गेहा गावहि मंगल सहित सनेहा। प्रथम ही गिरि बहु गृह सवराए जथा जोगी तह सब छाए। पुरुषोभा अवलोकि सुहाई लागहि लघु विरंचि निपुनाई। लघु लाग विधि की निपुणता अवलोकि पुरुषोभा सही। बन बाग कूप तड़ाग सरिता सुभग सब सक को कहीं। मंगल विपुन तोरण पताका केतु गृह गृह सोहहि। बनिता पुरुष सुंदर चतुर छवि देखि मुनि मन मोहहि। जगदम्बा जह अवतरी सो पुरु बर निकि जाई। रिद्धि सिद्धि संपत्ति सुख नित नूतन अधिकाई। नगर निकट बरात सुनि आई पुर खर बर शोभा अधिकारी। करी बनाओ सजी वाहन नाना चले लेन सादर अगवाना। हिय हर से सुर सेन निहारी हरि देखी अति भय सुखारी। शिव समाज जब देखन लागे बिडरी चले वाहन सब भागे। धरि धीरज तह रहे सयाने बालक सब लय जीव पराने।
गए भवन पूछई पितु माता, कहीं बचन भय कंपित गाता। कहीं काह कही जाई न बाता, जम कर धार की धौ बरियाता। बरु बौराह सहस वारा, ब्याल कपाल विभूषण छारा। तन छार ब्याल कपाल भूषण, नगन जटिल भयंकरा। संग भूत प्रेत पिशाच, जोगिनी विकट मुख रजनीचरा। जो जियत रहहि बरात, देखत पुण्य बढ़ते ही कर ऐसहि। देखी सोमा विबाहु, घर घर बात ऐसी। लड़िकन कही। दूल्हे के सिर पर राख लगी है, सांप और कपाल के गहने हैं। वह नंगा जटाधारी और भयंकर है। उसके साथ भयानक मुख वाले भूत प्रेत पिशाच योगिनियाँ और राक्षस है। जो बारात को देखकर जीता बचेगा, सचमुच उसके बड़े ही पुण्य हैं और वही पार्वती जी का विवाह देखेगा। लड़कों ने घर घर यही बात कही। समुझी महेश समाज, सब जननी जनक। मुसुकाहि बाल बुझाए, विविध विधि निडर हों डरु नाहि। लय अगवान बारात ही आए, दिए सबहि जनवास सुहाए। मैना सुभारती सवारी, संग सुमंगल गावहि नारी। कंचन थार सोह बर पानी, परिछन चली हरहि हरसानी। विकट वेश रुद्रहि जब देखा, अवलन उर्भय भयउ विशेषा। भागी भवन पैठी अति त्रासा, गए महेश जहाँ जनवासा। मैना हृदय भयो दुख भारी, लीनी बोली गिरीश कुमारी। अधिक स्नेह गोद बैठारी, श्याम सरोज नयन भरे भारी। जेहि विधि तुम्हि रूप अस दीना, जेहि बड़ जड़ बरु बाउर कस कीन्हा। जस कीन बरु बौराह, विधि जेहि तुम्हि सुंदरता दई। जो फलु चाहिए सुर तरहि, सो बर बस बबूरहि लागहि। तुम सहित गिरिते गिरौ, पावक जरौ जल निधि महु परो। धरु जाऊ अपजस होहु, जग जीवत विवाहु नहु करो। भई विकल अबला सकल दुखित देख गिरि नारी। करी बिलाप रोदति बदती, सुता स्नेहु सम्हारी। नारद कर मैं काह बिगारा, भवन मोर जिन बसत उजारा। अस उपदेशु महि जिन दीना, बौरे बरहि लागी तप कीना। साचे हून के मोहन माया, उदासीन धनु धामु न जाया। पर घर घालक लाजन भीरा, बांझ की जान प्रसव के पीरा। जननी बिकल बिलो की भवानी, बोली जुत विवेक मृदुबानी। अस विचारी सोचहि मति माता, सो न टरहि जो रचई विधाता। करम लिखा जो बाउर नाहु, तो कत दोष लगाए काहू। तुम सन मिटई की विधि के अंका, मातु व्यर्थ जनि लेहु कलंका। जनि लेहु मातु कलंक, करुणा परिहरहु अवसर नहीं। दुख सुख जो लिखा लीलार हमरी, जाब जहाँ पाउब तहीं। सुनी उमा बचन विनीत, कोमल सकल अबला सोचहि। बहु भांति विधि लगाई दूषण, नैन बारी विमोचहि। ते अवसर नारद सहित अरु ऋषि सप्त समेत, समाचार सुनि तुहि न गिरी, गवने तुरत निकेत। तब नारद सबहि समुझावा, पूर्व कथा प्रसंग सुनावा। मैना सत्य सुनहु मम बानी, जगदम्बा तव सुता भवानी। अजा अनादि शक्ति अविनाशिनी, सदा शंभु अर्धंग निवासिनी। जग संभव पालय लयकारिणी, निज इच्छा लीला बपुधारिणी। जन्मी प्रथम दक्ष गृह न जाई, नाम सती सुंदर तनु पाई। तहु सती शंकर ही विवाही, कथा प्रसिद्ध सकल जग माही। एक बार आवत शिव संगा, देखऊँ रघुकुल कमल पतंगा। भयो मोह शिव कहा न कीन्हा, ब्रह्मस बेस सिय कर लीना। सिय बेस सती जो कीन्ह, तेहि अपराध शंकर परिहरि। हर बिरह जाई बहोरी, पितु के यज्ञ जोगानल जरी। अब जनमी तुम्हरे भवन, निज पति लागी दारुण। तपु किया अस जानी संशय, तजहु गिरिजा सर्वदा शंकर प्रिया। सुनी नारद के वचन तब सब कर मिटा विषाद, क्षण मोह व्यापौ सकल पुरा घर घर यह संवाद। तब मैना हिमवंतु आनंदे, पुनि पुनि पार्वती पद बंदे।
नारी पुरुष शिशु जुबा सयाने, नगर लोग सब अति हर्षाने। लगे होन पुर मंगल गाना, सजे जब सबहि हाटक घटना ना। भांति अनेक भई जेव नारा, सूत शास्त्र सस कछु व्यवहारा। सो जेव नार की जाई बखानी, बसहि भवन जेहि मातु भवानी। सादर बोले सकल बाराती, विष्णु विरंच देव सब जाति। विविध भांति बैठी जेव नारा, लागे पर सुन निपुण सुआरा। नारी वृंद सुर सेवत जानी, लागी देन गारी मृदुबानी। गारी मधुर सर देहि, सुंदरी विंग्य वचन सुनावहि। भोजन करहि सुर अति विलंब, विनोद सुनि सचु पावहि। जेवत जो बढ़यो आनंद, सो मुख कोटियु न परे कहयो। अचवाई दिन्हे पावन गहने, बास जहाँ जाको रहयो। सब सुंदर स्त्रियां मीठे स्वर में गालियां देने लगी और व्यंग भरे वचन सुनाने लगी। देवगण विनोद सुनकर बहुत सुख अनुभव करते हैं, इसलिए भोजन करने में बड़ी देर लगाते हैं। भोजन के समय जो आनंद बढ़ा वह करोड़ों मुँह से भी नहीं कहा जा सकता है। भोजन कर चुकने पर सबके हाथ मुँह धुलवाकर पान दिए गए। फिर सब लोग जहाँ ठहरे थे वहाँ चले गए। बहुरी मुनि ने सही मुमंत कहूँ, लगन सुनाई आई। समय बिलो की विवाह कर, पठे देव बुलाई। बोली सकल सुर सादर लीन्हे, सबहि यथोचित आसन दीन्हे। वेद वेद विधान सवारी, सुभग सुमंगल गावहि नारी। सिंहासन अति दिव्य सुहावा, जाय न बरनि विरंची बनावा। बैठे शिव पुरन सिरुनाई, हृदय सुमिरि निज प्रभु रघुराई। बहुरी मुनीसन उमा बुलाई, करि सिंगार सखी लय आई। देखत रूप सकल सुर मोहे, बरनय छवि अस जग कवि को है। जगदम्बिका जानी भव भामा, सुरन मनहि मन कीन प्रणामा। सुंदरता मर्याद भवानी, जाय न कोटिहु बदन बखानी। कोटिहु बदन नहीं बनय बरनत जग जननी। शोभा महा सकुचहि कहत, श्रुति शेष शारद मंदमति तुलसी कहा। छवि खानी मातु भवानी, गवनी मध्य मंडप शिव जहाँ। अवलोकि सकहि न सकुच पति पद, कमल मनु मधु करु जहाँ। मुनि अनुशासन गणपतहि, पूजेहु शंभु भवानी। को सुनि संशय करे, जय सुजनी सूरज अनादि जिय जानी। जसी विवाह के विधि श्रुति गाई, महामुनि सो सब करवाई। गई गिरी से कुश कन्या पानी, भवई समर्पी जानी भवानी। पानी ग्रहण जब कीन महेशा, हिये हर से सब सकल सुरेशा। वेद मंत्र मुनि बर उच रही, जय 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 शंकर सुर करहि। बाजहि बाजन विविध विधाना, सुमन वृष्टि नभ लय विधि नाना। हरि गिरिजा कर भयउ विवाहु, सकल भुवन भरि उराहु छाऊ। दासी दास तुरग रथ नाना, धेनु बस मणि वस्तु विभागा। अन्न कनक भाजन भरि जाना, दाई दीन्हन जाई बखाना। दाई जे दियो बहु भांति, पुनि कर जोई भूमि हिम भूधर कयो। का देव पूरन काम, शंकर चरण पंकज गहि रह्यो। शिव कृपा सागर ससुर कर, संतोष सब भांति कियो। पुनि गए पद पाथोज, मैना प्रेम परिपूरन हियो। नाथ मम प्राण सम गृह किंकरि करेहु, क्षमहु सकल अपराध अब होहि प्रसन्न बर देहु। बहुविधि शंभु सासु समुझाई, गवनी भवन चरण सिरुनाई। जननी माँ बोली सब तब लीन्ही, लय उछंग सुंदर सिख दीनी। करहु सदा शंकर पद पूजा, नारी धर्म पति देव न दूजा। वचन कहत भरे लोचन बारी, बहुरी लाई उर लीन्ह कुमारी। कृत विधि सिजा नारी जग माही, पराधीन सपने सुख नाहि। भय अति प्रेम विकल महतारी, धीरज कीन कुसमय विचारी। पुनि पुनि मिलति परति गई चरना, परम प्रेम कछु जाई न बरना। सब नारिन मिल भेटी भवानी, जाई जननी उर पुनि लपटानी। जननी बहुरी मिली उचली उचित आशीष, सब काहूँ दही। फिरी फिरी बिलोकति मातु तन सब, तब सखी लय सिउ पहि गई। जाचक सकल संतोषी, शंकर उमा सहित भवन चले। सब अमर हर से सुमन बरसि, निशान बज नभ बाजे भले।
चले संग हिमवंतु तब पहुँचावन अति हेतु विविध भांति परितोषु करी विदा किन्न वृषकेतु तुरत भवन आए गिरिराई सकल शैल पर लिए बुलाई आदर दान विनय बहुमाना सब कर विदा की नहीं मुआना जबहि सम्मुख कैसा लास ही आए सुर सब निज निज लोक सिधाए जगत मातु पितु शंभु भवानी तै सिंगारु न कहूँ बखानी करहि विधि विधि भोग विलासा गणन समेत बसई कैलासा हरि गिरिजा बिहार नित नयऊ एहि विधि विपुल काल चली गयऊ तब जन्मे उखट बदन कुमारा तारक असुर समर जेहि मारा आगम निगम प्रसिद्ध पुराना खन्मुख जन्म सकल जग जाना जगु जान सन्मुख जन्म कर्म प्रताप पुरुषारथु महा तेहि हेतु मैं वृषकेतु सुत कर चरित संक्षेप ही कहा यह उमा शंभु विवाह जे नर नारी कहीं जे गावहीं कल्याण काज विवाह मंगल सर्वदा सुख पावहीं। जो इस शिव पार्वती के विवाह की इस कथा को स्त्री पुरुष कहेंगे और गाएंगे वे कल्याण के कार्यों और विवाह आदि मंगलों में सदा सुख पाएंगे। ओम नमः शिवाय।